हेलो फ्रेंड्स, इट्स संडे डे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सर्दियों का मौसम आ गया है और इस मौसम में कोल्ड, काफ, सोर थ्रोट ये सारे प्रॉब्लम्स बहुत ही कॉमन हैं। अब इन विंटर प्रॉब्लम्स से बचने के लिए मैं आपको एक इफ़ेक्टिव तरीका बताती हूँ जो नेचुरल है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। आपको 2 बड़े चम्मच सरसों का तेल लेना है और इसके साथ ही एक पोथी लहसुन की लेनी है, जिसे कि हम 1 क्लोव ऑफ गार्लिक भी कहते हैं, और साथ ही 6 या 7 मेथी के दाने लेने हैं। अब आप इस तेल को बहुत अच्छे से गरम कर लीजिए और इसमें ये लहसुन और मेथी डाल दीजिए। फिर जब भी आप सोए रात को, तो सोने से पहले आप इस तेल को अपने हाथों की हथेलियों पर अच्छे से रब करिए और साथ ही पैरों में भी लगाइए। ये बहुत इफ़ेक्टिव है और हमें बहुत अच्छे से गर्मी प्रोवाइड करता है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि सर्दियों में टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है और हमारा बॉडी टेम्परेचर उस टेम्परेचर को जब कोप अप नहीं कर पाता, तो हम बहुत ही जल्दी इन इन्फेक्शंस के उसमें आ जाते हैं, जकड़ में आ जाते हैं। तो अगर हम अपनी बॉडी को थोड़ी सी गर्मी प्रोवाइड करेंगे, तो उससे हमें इन इन्फेक्शन से काफ़ी बचाव मिलता है। और अगर आपको कोल्ड, कफ ये सब हो ही चुका है और अगर आप इससे काफ़ी परेशान हैं, तो आपको 2 बातें याद रखनी हैं। पहला कि आपको सिर्फ़ और सिर्फ गुनगुना पानी पीना है, नॉर्मल टेम्परेचर का या ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीना है, आप सिर्फ गुनगुना पानी पीजिए। और दूसरा कि जो कैम्फर होता है, कपूर, उस कपूर को किसी एक कपड़े में बांधकर और उसे आप स्मेल करते रहिए, उसे आप सूंघते रहिए। कपूर जो होता है वो एंटी बैक्टीरियल और एंटी वायरल होता है, तो जब हम इसको कंटिन्यूअसली इनहेल करते हैं तो ये हमारे पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम को काफ़ी हेल्प करता है इस इन्फेक्शन से लड़ने में, और हमें काफ़ी हेल्प होती है। अगर ये जानकारी आपको इंटरेस्टिंग लगी और हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल। थैंक यू।